गाइस आज की जो वीडियो होने वाली है बहुत ज़्यादा धमाकेदार और इंटरेस्टिंग होने वाली है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, तो गाइस आप लोगों में से कोई सैमसंग चलाता होगा, तो कोई आईफोन चलाता होगा, तो कोई एंड्रॉयड चलाता होगा, पर गाइस कोई भी कप फ़ोन नहीं चलाता। जी हाँ गाइस, आज हम बनाने वाले हैं एक कप फ़ोन जो कि सिर्फ इस चाय वाले डिस्पोजल से बनेगा, ठीक है। और ये एक नहीं है, हमारे पास है पूरे 2 डिस्पोजल और एक है हमारे पास ये 100 मीटर लंबा धागा। तो भाई आज हम बनाने वाले हैं कप फ़ोन, जिसे कि आपने यूट्यूब पे बहुत बार देख लिया होगा, पर किसी ने आज तक सच नहीं बताया कि ये रियल है या फिर ये फेक है। तो भाई अभी हम 2 बंदे हैं और अभी हम बनाने वाले हैं कप फ़ोन। और कप फ़ोन बनाने के बाद ये हमें इस तरह इशारा कर देगा कि आवाज़ आ रही है या फिर नहीं। अगर ये ऐसा इशारा करता है तो इसको आवाज़ आ रही होगी। तो वीडियो का टाइम वेस्ट नहीं करते हुए जल्दी से कप फ़ोन बनाते हैं, उधर चलते हैं। छाया हमारे पास है कुल 2 कप और एक पर कुछ इस तरह से रस्सी बांध देंगे, कुछ इस तरह से छेद करना होगा गाइस। छोटा सा करना है यार, छोटा सा कैसे करें, कुछ इस तरह से गाइस, फिट आना चाहिए बस गाइस, कुछ इस तरह से इतना सा छेद कर लेना है गाइस आपको। और ठीक है, छेद करने के बाद कुछ ये धागा है ना, इसको कुछ इस तरह से यहाँ से इसके अंदर पाना है, ठीक है। अंदर टपाते ही गाइस कुछ इस तरह से अंदर चला जाएगा। अंदर जाने के बाद आपको कुछ हमें बांध लेना है कुछ इस तरह भाई, और वहाँ पे दूर चले जाएगा। और जितना ये धागा होगा इतने दूर जाएंगे हम और फिर देखेंगे कि कप में आवाज़ आती है या फिर नहीं आती। और देखते हैं गाइस, अज्जू भाई इशारा कर देगा अगर कप में आवाज़ आई तो। अज्जू भाई दूर चला जा, दूर भाई वो जा रहा है अज्जू भाई, देख लो, ठीक है, फुल दूर जा रहा है अज्जू भाई। और अगर आवाज़ आती है तो अज्जू भाई हमें इतना ही है क्या, ठीक है, इतनी दूर ही है। और अगर आवाज़ आएगी तो अज्जू भाई हमें बता देंगे कि आवाज़ आ रही है और हमें पता लग जाएगा कि ये जो कप फ़ोन है ये वर्क करता है, ठीक है। और अब जो अज्जू भाई थोड़ा सा बांध रहे हैं, फिर अज्जू भाई वहाँ से बोलेंगे और मैं सुनूंगा, फिर अज्जू भाई बोलेंगे मैं सुनूंगा और मैं बोलूँगा, फिर अज्जू भाई सुनेंगे। भाई धीरे से बोलना है, ठीक है। बांधा नहीं जा रहा गाइस, क्योंकि हमने ये जो फ़ोन है ये पहली बार ही बनाया है। ले आराम से बांध ले यार, कर यार भाई। गाइस यार ये जो सूरज देवता है ना यार, ये हमारी हालत ख़राब कर देते हैं। ऊपर से गर्मी बहुत है यार, फिर भी हम आपके लिए वीडियो बना रहे हैं। 1 लाइक तो बनता है गाइस, कर देना यार, कुछ नहीं जाता 1 लाइक में, ठीक है, कर दिया करो भाई। खेच ले फोल बोल भाई। अरे कोई क्यों आ रही है बात, ओए मैं बोलता हूँ, ठीक है, कान का लगा। हेलो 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 अद्दी भाई आइए क्या गाइस, ये क्या आ रही है यार, जोर से क्या पब्लिक को क्या आ रही है गाइस। और आराम से दो, मैं आपको कैमरा लगाऊंगा, अब बोलो एक बार और गाइस। अगर आपको सुना हुआ तो ये कह रहा है कि आ रही है। क्या बोल रहा है, एक बार और से बोलना। ये बोल रहा आ रही है, एक बार और बोल भाई। गाइस ये तो है ना, ये क्या है, ये धागा, ये जो क्या है, इसके अंदर गूंजते इसके कप के अंदर आ रही है आवाज़, ठीक है भाई। मैं बोलता हूँ, रुको, सब्सक्राइब कर दो। क्या बोला भाई मैंने, सब्सक्राइब कर दो, सब्सक्राइब कर दो गाइस। ये बोल रहा है सब्सक्राइब कर दो और मैंने यही बोला था कि सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। कब फ़ोन है जो हमारा वर्क कर रहा है, एक बार फिर से पब्लिक को सुनाते हैं, बोलो सब्सक्राइब कर दो जोर से, ऐसे बोलो लाइक कर दो गाइस। मुझे लगता है आपको आवाज़ आ रही होगी और जो कप फ़ोन है वो वर्क कर रहा है। हालांकि इतनी दूर तो नहीं खड़ा है हमारा भाई, पर अभी जो मैं बोल रहा हूँ ना वो उनको नहीं सुनाई दे रहा है, ठीक है। एक बार फिर से बोलना भाई, आप सुना भाई। हेलो भाई, सब्सक्राइब कर दो गाइस। साफ सुनाई दे रहा है यार, बहुत ही ज़्यादा साफ सुनाई दे रहा है। अभी वो आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा दूर खड़ा है, फिर भी हमें साफ सुनाई दे रहा है कि क्या बोल रहा है क्या नहीं बोल रहा। तो गाइस हमारा जो कप फ़ोन है वो तो अच्छी तरह से वर्क कर रहा है,
तो एक बार फिर से लास्ट बार आपको सुना देता हूँ। बोलो भाई। चैनल को सब्सक्राइब करना, घंटा जरूर बजाना। भाई गाइस यार एक नंबर आवाज़ आ रही है, एकदम क्लियर आवाज़ आ रही है। ऐसे तो असली फ़ोनों में नहीं आती, जो कि इस डिस्पोजल कप से आ रही है। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा साफ़ आवाज़ आ रही है। तो गाइस आपने देख लिया ये कप फ़ोन, और आवाज़ भी आ रही है, आपको मैंने सुनाया है। अगर आपको नहीं सुनाई दिया तो एक बार फिर से कहते हैं। बोलो भाई। चैनल को सब्सक्राइब करना, घंटा चैनल को सब्सक्राइब करना, घंटा जरूर दबाना। गाइस यार ये कह रहा है कि सब्सक्राइब वाला घंटा ज़रूर दबा देना, तो दबा देना, देरी किस बात की। और हमारा कप फ़ोन है जो वर्क कर रहा है एकदम बढ़िया से। तो गाइस ये था हमारा कप फ़ोन, और ये वर्क भी कर रहा है, और वर्क करना भी क्यों नहीं चाहिए, क्योंकि इतनी मेहनत जो की है। तो गाइस यार आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड जय भारत।